एयर प्योरीफायर्स कितने हेल्पफुल हैं, क्या हमें इनको लगाना चाहिए? एयर प्योरीफायर्स हेल्पफुल हैं उन पेशेंट्स के लिए जो मैक्सिमम टाइम अपना रूम में बिताते हैं, मैक्सिमम टाइम घर पे रहते हैं। जो ओल्ड एज पेशेंट्स हैं, जो कोमोर्बिड पेशेंट्स हैं, उनके लिए एयर प्योरीफायर्स हेल्पफुल हैं। बट जो यंग पीपल हैं, जो कि मैक्सिमम टाइम अपना बाहर बिताते हैं, उनके लिए एयर प्योरीफायर्स हेल्पफुल नहीं है। सो एयर प्योरीफायर्स हम रिकमेंड करते हैं जो कि ओल्ड एज पेशेंट्स हों, जो क्रॉनिक पेशेंट्स हों, जो कि अपना सारा टाइम घर पे बिताते हो, उनके लिए हम एयर प्योरीफायर्स रिकमेंड करते हैं। थैंक यू।